ठंडी लग रही है। दिन में कह रहे थे ठंडी लग रही है, रात में पसीना फेंक रहा। हाँ, चालू है, चालू है भाई। हाँ हाँ, डालो। 1.5 कटोरी डालनी। तेल कम गया। माल देखो कैसे निकल रहा है, तर बूंदी है। काकुन के हनुमान जी जो सो रहे हैं बजरंगबली ने देखे, थक गए हैं। ये आए भैया हमारे इंजीनियर साहब, देखो मुझे देखते हैं। ये जा रहे हैं देखने तो राजा है लेबर को।